राजा बोला, तगने तबने गिनसे भैया सुनियो कान लगाए, कौन दे सके रहने वाले कैसे यहाँ पे पहुँचे जाए। तनी बात सुनी नेगी ने कर में पत्री दई गहाए, पाती वाची गजराजा ने मन में मन ही मन में गया मुस्काए। पन्ना पलटो जब पाती को राजा गयो सना को काए, थर थर गात कांपने लगा ऐसे बोला वचन सदार। फेंक पत्र का फिर यों बोला ऐसा विवाह भाड़ में जाए, मेरे मेरे बंगला में तुम जाओ, मेरे बंगला से तुम जाओ टीका अंध चढ़ाओ जाए। घर जा बेटा गजराजा का जाको लोहा नाम कहा है जन। अरे दोनों नेगी लाल हो गए, चेहरा हो गया लाल समान। गजराजा से कहने लगा तुमको जाने सकल जहान। घर आए नेगी को फेरो तो सब बात दूर हो जाए, कौन सूरमा सिंकल दीप में ओटे लोहा की तलवार। जिस दिन को पूंगड़ के ऊपर सब कर दूंगा रण बनाए। लोहा से गजराजा बोला तेरी मत मारी करतार, सिंगल दीप जीतना तूने छैया समझ लिया आसान। तेग लड़ाई से हम जीते ना जादू से पार बसाए। तब तो लोहा कहने लगा सुनो पिताजी कान लगाए, तेग लड़न को मैं हूँ काफी, चाहे वजह दिनो रात। अब जादू की रही लड़ाई, करो उपाय उसका भी तत्काल। खबर भेज कर गढ़ सिरसा को नरमलके को ले बुलाए, वह है चेला अमर गुरु का जादू काटू देऊ गिराए। इतनी सुनकर के लोहा की गजराजा मन गया हरसाए। लेखा वारो जो टीका थो और लोहा को दयो चढ़ाए। नेग दयो भारी नेगिन को दान दीने दान बहुत छविदार। टीका लयो गंगा जल को और मलखे, अरे लोटा लेके गंगा जल को मलखे के हाथ दयो पकड़ाए। लेखा नाम लाडली जिसकी मेरो लोहा राजकुमार, बिना तुम्हारे विभान होगा। हे सिरसा के राजकुमार, पत्री लेके मेलन चल दिया। पंचो सुनिए नरमल खान, गजमोतिन ने जब यह देखा पति रहे महलन को आए। लोटा भर लाई गंगा जल का दया मलिके के हाथ गहाए। हर पचरंग पलिका को बिछवायो जा पे मलिके बैठो जाए। हाथ जोड़ गजमोतिन बोली बालम भेद कहो समझाए, क्या पति तुमको पाए गयो है जो अति आज रहे हरसाए। अरे तब तो मलके कहने लगा सुन ले का मैंने कान लगाए, गढ़ कांफों से पत्री आई लायो लोहा बिहार रचा रहो या लोहा बिहार रचाए। पत्र पढ़ाकर ही गजमोतिन अंग में फूली नहीं समाए। तम मलके से कहने लगी प्री तम सुन लो कान लगाए, अरे लाओ सहारो मेरे बाबुल ने जा करो न की करो सहाय। सिंगल दीप शहर में जाओ मेरे वीरन को करो विवाह, ब्याह कराए ले लोहा को कहने को रह जावे बात ऐसे। अरे सैन सजाए लो जल्दी से रण का धोसा दे बजाए। सज गई पहुंचे नरमलके की पंचों सुनिए कान लगाए। कूच बोल दिया सब सेना का जिसका नहीं कोई परमान, रात दिना की मंजिल करके गढ़ कांसों में पहुंचे जाए। इंदल कैद हुआ जब जाना, लेखा मन में गई घबराए। फिक्र बड़ी लागी है उसको, सोचन लगी त्रिया उपाय। बांधी कहने लगी तब ऐसे पत्री रिजगिर देव पठाए, उदल जिस दम दल में रूर है भागे योद्धा जाने बचाए। पाती लिखने के लिए सुताने कोरा कागज लिया मंगाए। जुलम गुजर गए सिंगल दीप में जल्दी लाओ उसे न सजाए। श्री नाग की मैं बेटी हूँ मेरा लेखा नाम कहाए, अरे संग में जयचंद को ले आओ पति की लीजो बंद छुड़ाए। पत्री लिखकर जब लेखा ने दई तोता के गले बनाए, लेकर पत्री तोता ओढ़गा गढ़ रिजगिर में पहुंचो जाए। मंडलीक ने पाती खोली पड़के जेबलई सरकाए, आला कैन लगाओ उदल से भैया सुन ले कान लगाए। क्या हाल है उस पाती में मुझको दीजो सब समझाए। सिंगल दीप गयो सुतेंदल श्री नागल कैद कराए, लेखा बेटी श्री नाग की बाने पाती दई पठाए। पड़ा बक्सी में झक के मारे फिर भी शर्म आवती ना आए। मेरे जाने इंदल मर गया मुझको कौन पड़ी परवाए, नाम बना फलका पाजी ने भैया धब्बा दिया लगाए। परदेशों में हत्यारे ने अपनो इसका लगायो जाए। तनी सुन के मंडलीक की उदल वीर गयो रोष में छाए। तुम तो भैया बनो विजदले जग में
जग में बात दूर हो जाए, या तो चले चलो सिंगल दीप को, जल्दी ले इन दल को छुड़ाए, जब तक जिंदा नर उदल है तुमको कौन पड़ी परवाए, खौफ नहीं दादा काऊ को ना डर कछु जादू की परवाए, भाभी मछला के जादू से वहां पर जादू ले मिटाए, इतनी सुन करके उदल की फौरन तैयारी करी सहाय, सज गई पलटन अब उदल की बाहर लगी सड़क पे जाए, रानी मचला को जादू को कब्जा करो उदय चंद्राए, डबल कूच बोला सेनासी रात और दिना चली कतार, मंजिल के चलने से सागर पार सेन गई आए, तब जादू रानी मछला को झट उदल ने दयो चलाए, नाव बन गई है जादू की दीनी सेना पार कराए, अच्छी जगह देख रेती में डेरा लगे बना फल राए, इतने में आला उदल पहुंचे पंचो सुनिए कान लगाए, इतमें आए गड़कांसों के लाए अपनी बरात सजाए, एक तरफ को डेरा बना फलों के एकलंग लगे वीर भगे ले राए, तंबू गड़ गए हैं दो उनके झंडा आसमान रह छाए, तब उदल से कहने लगा दादा सुनिए कान लगाए, श्रीनाग को बाती भेजो मोबे वाले पहुंचे जाए, उदल की उतबानी सुन के मंडलीक गया मन हर्षाए, कोरा कागज तुरंत मंगाया ऐसे पाती लिखी बनाए, इंदल छैया लखे कलौता तुमने लीना कैद कराए, अब उसके बारिश आए पहुंचे ऐसे पत्री लिखी बनाए, जो लड़ने की इच्छा हो वह तोरण खेत बुहारो आए, लिख के पाती मंडली कने मित्रो दीनी मोहर लगाए, पत्री भेजी श्री नाग पे पंचो सुनिए कान लगाए, मोबे वाली पाती पड़ के मन में गया सना गा खाए, तब तक कासिद कांसों वाला मित्रो वहां पे पहुंचा जाए, पड़ी पत्र का जब कांसों की राजा गया हाल थर राय, छाए उदासी गई राजा पे मन में सोचा एक उपाय, आपस में दोनों को लड़वा दूं मेरो सहज काम बन जाए, सोच समझ के श्री नाग ने नृप निकीनो एक उपाय, तुरंत निकालो इंदल योद्धा और कहा ऐसे समझाए, कांसों में गज राजा आयो अपनी लायो फौज सजाए, लोहा आयो बनकर दूल्हा लेखा से ले बिहार चाहे, जो तुम जीत ले ओ लेखा को इंदल सुन लो कान लगाए, जे तो बेटी लेखा की भामर त्यारे संग में दूडरवाए, लिख पाती भेजी लोहा पर अपना ले सामान सजाए, सावधान हो करके लड़ना जोगी मेरे बुरी बलाए, जो कोई जीत ले जोगी को तो संग देऊं सुता को ब्याए, दूजी पाती श्री नाग ने आला को लिख दई पठाए, आना सुनकर यहाँ आपका हमको खुशी गई अत छाए, इंदल छोड़ कैद से दीनो हमने सुनो लगा के कान, कांसों वाला लोहा आयो अपनी आज बरात सजाए, एक है कन्या मेरे घर में दूल्हा यहाँ पर दो पहुँचे आए, हमने इनका किया फैसला तुम भी सुन लो कान लगाए, दोनों जुटबाए समर भूमि में लोहा और इंदल सिंह राय, जिसकी जीत हो खेतन में लेखा की भामर ले डरवाए, पाती पहुंची गजराजा पे पड़के गया सना का खाए, मूड़ कटे ना हक वीरों का यहाँ पर जादू बुरी बलाए, इतनी सुन के गजराजा की कहने लगा वीर मलखान, क्यों घबराओ कांसों वाले बनकर बालक आज अजान, क्या ताकत है उस जोगी की मेरे डटे मुकाबला आए, तनी बात सुनी मलिके की मन में लोहा खुशी अपार, देर न कीनी बलवानों ने कर में लीनी देख उठाए, तैयारी हो गई है लोहा की इताला के सुनो वाल, श्री नाग की पड़ी पत्र का फूलो सारी सेखी शान, गजराजा कांसों से आहा लोहा दूला बना पार, संग में आयो मलखे योदा सब विधि उसकी करे सहाय, तनी सुन के मंडलीक की उदल काल वरण हो जाए, कौन है चिंता तुमको दादा जब तक जिये उदय चंद्राए, अरे मिटा देऊं लोहा खल दल को ना जादू की है परवाह, क्या कर सके वो सिरसा वाला उदल डटे खेत में जाए, डोला ले लूंगा लेखा का लूं इंदल का विवाह कराए, श्री नाग से इंदल बोला मेरी चीजें दे मंगाए, मोड़ो फेरू में लोहा का कर्तव्य अपने दूं दिखलाए, तनी सुन के श्री नाग ने सारी चीजें दी मंगवाए, रण अरे लड़ रहा लोहा रण खेतों में
खेत के बाजे रहा बजाए, लेकर डंडा अमर गुरु का झट चल दिया इंदल सिंह राय। गुरु अमरा के गुदड़ी पहनी, बामे छिपा लिए हथियार। सुमिर भवानी है मोह बेकी, सुमिरी फेर मचल दे माए। अमर गुरु की जो विद्याती सब झोली में लीनी जाए। बज्र दे भई इंदल की असर नहीं करती तलवार। पग में पगड़ी चरण खड़ामू इंदल पहने, आसमान में उड़ गयो जाए। दई ललकार तुरत लोहा को, क्यों मरने को पहुंचे जाए। रोस आ गयो है लोहा को, तब इंदल से कही सुनाए। खाली चोट भई लोहा की, मित्रों टूट गई तलवार। मुड़ और मूठा हाथ लोहा के रह गई, दिल में छाई खुशी अपार। धल ललकारो है जोगी को, क्यों जोगी इतना इतराए। मेरे सामने से तू भग जा, मैं लूं तेरा मुड़ कटाए। झट लोहा को पाए सारो, सारे सूरग पड़े राय। फिर यो बेटा मंडलीक को दीनी मारे मार मचाए। होश बिगड़े अमर गुरु की झोली लेकर झट से वीर इंदल सिंह राय। छोड़ या सरो अब जीने को, कर में सोटा लिया उठाए। सोटा मारे इंदल जिसके, सोई गिरह धरण पे जाए। जिस घोड़ा को सोटा मारे चारों को अंचित हो जाए। एक को मारे दो मर जामे, तीसरा दहशत से मर जाए। सूरवीर लोहा के भागे अपने डारे हथियार। घेरे अंगारी तब इंदल ने लोहा करने लगा पुकार। अब ना जिंदा मुझको छोड़े, यू पाजी दे यम घाट पहुँचाए। हिंगुलाज की सुमिर भवानी अपने हाथी दयो बढ़ाए। मारो सोटा एक हाथी के, हाथी गिरा तुरत सखाए। फिर इंदल ने सोटा मारो लोहा दीनी ढाल अड़ाए। ढाल टूट गई है लोहा की खुपड़ी सोटा गया समाए। मूर्छा आई तब लोहा को, तब यूं कही जख्मी है गया लोहा सरदार। रोस खाए के नरमलिके ने बाग संग की लई उठाए। खड़ा बड़ा खिलाड़ी मंडली का दिया बार को तुरत बचाए। इंदल दावे जब मलके को, मलके सात कदम हट जाए। सोच बढ़ गया सिरसा पति को, ये जोदा है बुरी बलाए। अरे बामनगढ़ मेरे से हारे, नहीं घटा था मेरा मान। जुलम गुजारे जा बाबा ने, भूलो ये अपने औसान। जाए मुकाबिल फिर जोगी के, अरे जाए मुकाबिल फिर जो फिर योगी के। योदा दीनो बार चलाए, बार बचा के तब इंदल ने नरमल के से कहा पुकार। अब की बार बचे नहीं मुझसे, बैठा सुरग लोग पछताए। अमर गुरु की मुझे कसम है, यूं कह मलखे की है आन। जिसके अब के जिंदा ना छोड़ूंगा, योद्धा सुन ले कान लगाए। अरे इतनी बात सुनी मलखे ने, इंदल सुत को लाया पहचान। कौन बोला कैसे बेटा भूलो, है तेरा चाचा वीर मलखान। भेष जोगिया तेने बनाया जिससे सका नहीं पहचान। इंदल कह के बोला, छाती लगा लियो मलखान। घोड़ा मनसुख पर इंद मलखे को, इंदल सुत को लिया बिठाए। उतरा घोड़ा आसमान से, दीतमून की सूरत लगाए। तब तक मलखे दाखिल हो गया, मित्रों तमुन पर है जाए। तब तो उदल कहने लगा, भैया सुन लो कान लगाए। आंखिन में आंसू भर आए। करके तेरा बोला म्यान, जिसको जितनो प्यारो इंदल तुमको, ताते मोकू अधिक सिवाए। इसके आगे कर सकता ना मलखे लोहा को है ब्याह। अब तक उदल ने बुला के लोहा से कहा सुनाए। इंदल लगे भानजा तेरा, मत ना तू इससे बैर बढ़ाए। श्री नाग ने पत्री वाँची, मन में अधिक गयो शर्माए। इंदल लेखा को बयो बिहा है, हमने ऐसे दयो सुनाए। राजा बोल